कोरोनानंतर आता जनजीवन सुरळीत व शाळा सुरू असताना शहरात अनुचित घटना घडणे अत्यंत वेदनादायी आहे अशा प्रकारामुळे जनसामान्य वेठीस धरले जातात व गरिबांचे अधिक नुकसान होते हे प्रकार यापुढे घडू नयेत व शांतता निर्माण व्हावी यासाठी सर्व क्षेत्रातील मान्यवरांनी योगदान देण्याचे आवाहन महिला व बालविकास मंत्री तथा पालकमंत्री अॅडव्होकेट यशोमती ठाकूर यांनी केले पालकमंत्र्यांनी शहरात अनेक ठिकाणी स्वतः भेटी देऊन परिस्थितीची पाहणी केली व शहरात शांतता निर्माण होण्यासाठी शर्थीचे प्रयत्न केलेत प्रशासन पोलीस सामाजिक कार्यकर्ते विविध मान्यवर यांच्याशी सातत्यपूर्ण संवाद ठेवून एकोपा राखण्यासाठी एकजुटीने प्रयत्न करण्याचे आवाहन केले त्यानंतर बचत भवना शांतता समितीची बैठक सायंकाळी पार पडली त्यावेळी त्या बोलत होत्या त्यावड़। आमदार सुलवाताई खोडके संजय खोडके माजी आमदार वीरेंद्र जगताप विलास इंगोले बबलू शेखावत शहराचे प्रभारी पोलीस आयुक्त संदीप पाटील अपर जिल्हाधिकारी रामदास सिद्धभट्टी महापालिका आयुक्त प्रशांत रोडे यांच्यासह शांतता समितीचे सदस्य सर्व धर्माचे प्रतिनिधी व अनेक मान्यवर उपस्थित होते शुक्रवारी आणि शनिवारी अमरावतीत घडलेल्या घटना अनुचित आहेत जनसामान्यांना वेठीस धरण्याचा प्रयत्न कुणीही करू नये सर्व दोषींवर कारवाई केली जाईल अमरावती शहरात सर्व समाज बांधवांनी एकोपा राखावा विविध क्षेत्रातील मान्यवरांनी शांतता राखण्यासाठी योगदान देण्याचे आवाहन यावेळी पालकमंत्र्यांनी केले भेटीसाठी तुम्ही सगळेजण आलात आणि सर्वात प्रथम तुम्हाला सर्वांचं मोठे आभार मानते खरं कालपासून पुन्हा का पण अतिशय वेदनादायक घटना घडल्या आणि जसं काही आपल्या शहराला नजर लागली असं काहीतरी घडलं का घडलं घडायला पाहिजे होतं नव्हतं पाहिजे काय चुकलं मी या बारकाईमध्ये नाही जात नव्हतंच घडायला पाहिजे हेच वास्तविक नाही कालही काही व्हायला नव्हतं पाहिजे आजही काही व्हायला नव्हतं पाहिजे पण ते झालं आज रात्री हिथून पुढे आपला शहर आपला जिल्हा जसा शांततेमध्ये याच्या आधी गोडी गोमाड राहत होता तसा आत्ताही राहील अशी अपेक्षा आहे आणि तुम्ही सगळेजण इतके सगळेजण सोबत आहात व्यासपीठावर बसलेली सर्व मंडळी सकाळपासून माझ्या मदतीला आहे सगळ्यांनी आपले भेदभाव सोडून सगळेजण माझ्यासोबत कलेक्टर ऑफिसमध्ये मा होते आणि सगळेजण मला मदत करत होते सगळ्यांचे आभारही मानते ज्या स्पीठावर बसलेले आहेत त्यांची आणि जे आज आपण सगळेजण आलेले आहेत काही धर्मगुरू आहेत काही समाजातले वरिष्ठ मंडळी आहेत आणि दोन्ही समाजाची मंडळी सगळ्या समाजाची मंडळी या ठिकाणी आहे या सगळ्या भानगणींमध्ये या सगळ्या अफवांमध्ये किंवा हिंसक वळणांमध्ये सामान्य जनतेला गरीब माणसाला खूप त्रास होतो मी मगही बोलले आजही तेच बोलते आहे की आत्ता कुठे कोरोनावर कुठेतरी आपण मात करायचा प्रयत्न करतो आहे अजून पूर्णपणे कोरोना संपला नाही आणि आत्ता परत व्यापारी असो छोटे दुकानदार असो सामान्य जनता असतो शाळा कुठेतरी आता अभ्यास सुरू झालेल्या आहेत कुठेतरी विद्यार्थी अभ्यासाला लागले आहेत आईवडील कुठेतरी समाधान मानत आहेत की चला ठीक आहे सगळं सुरळीत होतंय आणि त्यावेळेला आपल्या या आपल्या या चांगल्या आणि सुंदर आणि सुसंस्कृत सु आपल्या या, या शहरामध्ये असं काही घडावं पण आता सगळं कंट्रोलमध्ये आहे आमचे सगळ्यांचे जितके आम्ही व्यासपीठावर बसलेलो आहोत आणि जितके जनसमोर बसलेले आहेत त्यांचे सगळ्यांचे फोन सुरू राहणार आहेत काही घाबरू नका आणि कोणाला कोणी घाबरवत असेल तर पोलिसांना ताबडतोब अवगत करा आपलं आपलं शहर आहे आपला जिल्हा आहे आणि आपले जबाबदारी आहे आपण सगळेजण आपली आपली जबाबदारी सांभाळू अशी अपेक्षा करते आपण सगळ्यांनी आज शहर जिल्हा शांत ठेवण्यामध्ये शांत करण्यामध्ये भरपूर मदत केली आम्ही जवळपास चार तास अमरावती शहरामध्ये आज फिरलो का काल काही घटना झाल्या तर आम्ही गेलो आज काही घटना झाल्या तर आम्ही गेलो सर्व पक्षाची मंडळी त्या ठिकाणी होती सगळेजण सोबत होते असंच सोबत आपण राहूया अशी या ठिकाणी पुन्हा एकदा सर्वांना विनंती करते आणि ही शांती राहील तसंच सी पीनी आय जी साहेबांनी सांगितलं

तसे घडल्यास कठोर कारवाई केली जाईल हे शहर आपले आहे दंगलीने शहरात व सर्वसामान्य नुकसान होते विकासाला खीळ बसते त्यामुळे येथे शांतता निर्माण करण्यासाठी सर्वांनी सहकार्य करावे जनसामान्यांसाठी दूध भाजी आदी अत्यावश्यक सेवा सुरळीत ठेवण्याचा प्रयत्न आहे असेही पोलीस आयुक्तांनी सांगितले तो सबसे अच्छा भी पॉइंट जो रखा कि हम सब शांति के दूत है पहले पहले थम्बाँव परवरी, बड़े सारे के डिस्ट्रिक्ट में काम किया है तो अ, और का अच्छा हमें यह है तो आप लोगों को शांति बनना है और आप लोगों को आपके इलाके में कुछ भूमिके बताना है क्योंकि क्या है कि आपके एज के लोग कुछ नहीं गए बच्चों को क्या करना क्योंकि इसमें बीस साल के कम वाले बच्चे ज्यादा से ज्यादा ये सब शरारती हरकत नहीं करते हैं तो आपको उन बच्चों को कंट्रोल करना है क्योंकि बुजुर्ग तो लोग हैं आपके एज के लोग हैं तो तो, तो समझ होती है वो नहीं तो तो करते लेकिन आपको जाके आपके जाते, आपके जाते, आपके जाते बच्चों से कम्युनिकेशन करना है और तो बच्चों को रोकना है क्योंकि उनको अभी आखिर के हालात का ये नहीं होता उसके जो परिणाम होते उसका यह नहीं होता वो आगे एक बार दुनिया दाखिल हो जाते हैं बाद वो हमेशा पुलिस रिकॉर्ड में रहते हैं ये सब जो आपको पता है एक बार पुलिस रिकॉर्ड में आता है तो काम निकलता नहीं कंटिन्यूस हर साल आपको इधर भेजेंगे उधर भेजेंगे वो सब आपको पता रहा है जो अड़तालीस अड़तीस साल या अड़तालीस साल में जो नगर सेवक है अवेलेबल है आपने पहले कभी ऐसा माहौल देखा नहीं था तो अभी आपने जो आज देखा है तो आपको समझाना पड़ेगा जो बच्चों क्योंकि सोशल मीडिया का ये देखिए हमें इंटरनेट जो सस्पेंशन किया है इसीलिए किया है बच्चे सोशल मीडिया से ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो गए आज पहले जैसे होता था एक पत्थर मारा तो लगभग शुरू हो जाती थी आज वैसा नहीं आज सोशल मीडिया पे पर आ रहा तो शुरू हो जाते है तो सोशल मीडिया पे मैसेज यह पत्थर मारने इतना ही बढ़ा तो इसलिए आपने थोड़ा इंटरनेट का गये किया है तो एक दो परीक्षा नहीं होगी लेकिन मुझे लगता है कि जैसे हालात अच्छे हो जाएंगे तो अपने आप ये सब कम हो जाएगा बहुत सारे लोगों ने जो तो आज के रात का यह चिंता अगर कि बंदोबस्त कैसा रहेगा तो आप आज अभी दिन भर हमें एक्स्ट्रा फोर्स मिली है एस आर पी एफ की सात कंपनियाँ आई हुई है फिर बाहर से दो साढ़े तीन सौ चार सौ लोग बाकी जिलों से आए हुए हैं कई हज़ार लोगों का पोस्ट बाहर से आया हुआ है और अपना आप यहाँ का अमरावती सिटी शहर का छोड़ के तो जो भी इलाके आपने बताए हम हुए हमें उन्नीस के लिए है और हमारा डिस्कशन पे काम चल रहा है बाहर से सीनियर ऑफिसर डीसीपी रह आए हैं सो दैट वो लीड लेके अच्छी तरह से मॉब को कंट्रोल करें तो रात में अच्छा करना बंदोबस्त रहने वाला है तो पूरा साझो समाज भी है तो आप वही है कि आप क्या है कि अगर अभी हालात बिगड़ेंगे तो हमें कुछ ना कुछ आगे, आगे कलिश तो भी लेने पड़े का प्रयोग जो है अभी तो सिर्फ कुछ आस्ट्री ट्यूट करते थे तो आगे आप पता है कि छर के बंदू के मार सकते हैं या फिर पक्की गोली का उपयोग करना भी पड़ सकता है तो आपको बच्चों को बताना है कि इसके परिणाम वो यह है क्योंकि तो अभी कल था आज था अभी सभी का पेशेंस यह हो रहा है तो सब लोग चाहते हैं अगर आप कोई बदमाश करेगा तो उसके साथ सख्त सख्त कार्रवाई की जाएगी तो बदमाश लोग गए आप उनको ही लोकल पुलिस स्टेशन को बता दीजिए उनको डिटेन किया जाएगा जो सुन रहे जो कुछ ना कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं बाकी जो अत्यावश्यक सेवा का आपने जो मुद्दा वगैरह का बताया वो भी हम कर रहे हैं आपको लोकल पुलिस स्टेशन से पास मिल जाएंगे और मूवमेंट के लिए वगैरह अत्यावश्यक सेवा के लिए कुछ तो नहीं होगा आप हमें भी बता देंगे हमारे कम्युनिकेशन में लेकिन कोई बीमार है इलाज इमरजेंसी है तो उसके लिए आप वो पास वगैरह दे ले सकते हैं लेकिन आ, मैं चाहता हूँ नहीं हुआ। है कि मैंने ये देखा है कि यह हम ऑफिसर लोग तो आते जाते रहते हैं लेकिन यह शहर आपका है यह शहर आपको संभालना है और मैंने बहुत देखा है खामगा जैसा बड़ा मतलब इधर का पहला इनकम टैक्स ऑफिस खामगा थ्री में पढ़ा था बाद में खामगा का नाम बदनाम हो गया हमेशा हो गई हो गई माहौल खराब होता था और वहाँ का एक हजार करोड़ का हिंदुस्तानी प्लांट पहुंचा का है कि जो शहर की इमेज अच्छी बनानी इन्वेस्टमेंट आने के लिए ये सब अपने हाथ में और ये हमारा आपका शहर है हमारा शहर है तो आपको ज्यादा रोड के ऊपर जैसे कुछ लोगों का प्रशासन को कर रहा है जो लीगल कार्रवाई है जो कर रहा है वो जो कुछ लोगों ने के हुआ एक्शन वो तो होता ही है पार्ट है वो एक्शन दिया जाएगा वो लेकिन आपको थोड़ा जैसे अभी हालात गंभीर है तो आपको माहौल आपको थोड़ा आगे जाना है आप अदरवाइज ऐसे समय में ठीक है आपको एक नाइट वॉचमैन या पुलिस के साथ मिलकर वहाँ काम करना है आप सब, को को सब लोगों को जानते हैं, वालों को जानते सब लोगों को जानते उनके साथ मिलकर आप काम कीजिए घटना या कुछ, हो था, कुछ दिखे, दिखे, बता दीजिए तो कॉल तो देते हैं तो आप रूमर वोटरिंग कर सब हालात ठीक है बंदोबस्त आया हुआ है कोई डरने की बात नहीं ऐसा आप लोगों को मैसेज जाना चाहिए जैसे बोला आप सब लोग अपने मोहल्ले के अच्छे लोग हैं जो आपको सुनते इसलिए आप तो यहाँ आए और आपको तो जो ऐसे बोला कि हमदर्दी है इस शहर के बारे में तो डेफिनेटली हम लॉ एंड ऑर्डर पूरा तैयार है सीनियर ऑफिसर्स आए हुए हैं और जो भी बदमाशी की जाएगी उसको सख्त तरीके से हैंडल किया जाएगा ये मैं आपको इस इस तरह के लिए मीटिंग में विश्वास दिलाता हूँ और आपके और मैडम पालक मंत्री महोदय के मार्गदर्शन में जो भी कोई है वो आप सॉल्व करेंगे और कोई नॉर्मल लोगों को तकलीफ नहीं होगी यह करें तो जो का थोड़ा जो ऊपर नीचे होता है लेकिन आपको थोड़ा सा साथ देना पड़ेगा तो हालात थोड़ा सा ये है तो अभी इमिशियट कुछ भीड़ कसी गलत लोगों को उठाया वगैरह ऐसा हो सकता है भाई पूरा नहीं करता आप सी सी टी वी फुटेज देखें सब देखें कार्रवाई करने वाले तो आपका ये काम है जो गलत है उनको पुलिस स्टेशन अमरावती शहर आपले सर्वांचे शांतता प्रिय शहर आहे हा अमन का गुलदस्ता अबाधित राहो यासाठी सर्वजण एकजूट होऊन व पुन्हा अनुचित प्रकार घडू नये यासाठी झटू असा निर्धार शांतता समितीचे सदस्य व विविध मान्यवरांनी यावेळी केला ब्युरो रिपोर्ट विदर्भ न्यूज